हेलो हेलो पीपल। स्नो के हालात काफी गंभीर हैं और ये देखें जी, केम टू द इवेंट और यहाँ पर इस टाइम गाड़ियां भी फंसी हुई हैं, लोग भी फंसे हुए हैं। लेकिन देखें, कनाडा में भी हम देशियों का जज्बा इतना बुलंद है कि एंटरटेनमेंट का मौका नहीं हम छोड़ते। बट थिंग्स आर गेटिंग वर्स्ट हियर।